स्वामी जी, कफ की बहुत परेशानी रहती है लोगों को, खांसी जुकाम लोगों को अक्सर घर बैठे बिठाए बुलावा आ जाता है उसका, तो इसका कोई घरेलू उपाय? बहुत अच्छा उपाय। थोड़ी सी हल्दी लें जी। 1 चुटकी 2 चुटकी के बराबर, थोड़ी सी हल्दी, और उसको मुंह में ऐसे रख लें जैसे कई बार लोग गुटखा या सुपारी रख लेते हैं। हमने देखा होगा, थोड़ा सा लोग सुपारी दबा लेते हैं, ऐसे रख लें और उसको धीरे धीरे चूसना है, बहुत धीरे धीरे ऐसे चूसना है कि जैसे मान लो आप बच्चे को टॉफी खिलाते, कई बच्चे तो 2 मिनट में टॉफी को खत्म कर देते हैं, लेकिन कई बार अगर आप मजे ले लेकर टॉफी खानी है तो कितनी देर में खत्म होती है, 1-1 घंटा चला लेते हैं लोग। तो ठीक इसी तरीके से धीरे धीरे उसको स्वॉलो करना है, धीरे धीरे निकलना है, जिससे वो आपके गले को तरावट देती जाए और आपके गले के जितने भी जख्म हो गए हैं, इसको खांसते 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 आपका गला जैसे छिल गया होता हो, जैसे जख्मी हो जाता है गला, तो उसको वो रिपेयर कर देगी, जिससे आप हील हो जाएंगे और आपकी खांसी तुरंत बंद होना शुरू हो जाएगी। अगर आपको फिर लगता है, फिर थोड़ी देर बाद ले लें, फिर लगता है, फिर थोड़ी देर बाद ले लें, नुकसान कुछ है नहीं, थोड़ी सी मात्रा में लेनी है, उसको आप लेते रहेंगे तो आपकी खांसी बंद हो जाएगी। कई बार सर्दी वगैरह अगर ज़्यादा लगी हो और आपको लगता हो कि कफ ज़्यादा है और सर्दी ज़्यादा है और सर्दी की वजह से मुझे खांसी हो गई है और अंदर मेरे जकड़न है, छाती जकड़ी पड़ी है और मेरे को ज़्यादा ही कफ और खांसी आ रही है या बलगम निकल रहा है, तो आप अदरक का रस लो और शहद लो। अदरक का रस आपको निकालने के लिए, जैसे अदरक को थोड़ा सा कद्दूकस किया या मिक्सी में रगड़ लिया और उसको निचोड़ लिया, निचोड़ने के बाद जो रस आ गया वो अदरक का रस है। तो उसमें जैसे आप 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद, दोनों को बराबर बराबर लें, अच्छे से उसको फेंट कर मिलाएं। जब वो मिल जाए तो वो आपकी दवा है, उसको आप खा लें। तो दिन में 4-5 बार ये करना शुरू कर दें तो आपकी वो वाली कफ वाली खांसी भी या सर्दी वाली खांसी भी दूर हो जाएगी और आपको आराम आ जाएगा।